गन्ने के रस में थोड़ा ग्लूकोस रहता है, इसमें थोड़ा फ्रक्टोस रहता है और ये कफ नहीं बढ़ाता है, कफ नाश करता है। ये अस्थमा के लिए सेफ है, ये ब्रोंकाइटिस के लिए अच्छा है, जिनको हर वक्त छींकी आती रहती है उनके लिए बहुत अच्छा है। कुछ बच्चे गन्ने का रस बड़े शौक से पीते हैं, लेकिन उनको जुकाम भी है, नज़ला भी है, खांसी तो बंद ही नहीं हो रही है। अब माता-पिता चिंतित हैं कि इसको रोकूँ कैसे? नित्यानंदम श्री बता रहे हैं कि इससे तो कफ जुकाम बढ़ता है। अब मेरा बच्चा सुनता ही नहीं है। घबराएँ नहीं, मैं आपको इसका बिल्कुल ऑपोज़िट अल्टरनेट देता हूँ और वो है अंगूरों का रस या अंगूरों से बनी हुई स्मूदी। अंगूर ले लीजिए सफ़ेद, बहुत खट्टे नहीं होने चाहिए। उनको आप थोड़ा घुमा लीजिए किसी मिक्सी में, किसी ऐसी चीज़ में जिससे वो घुट जाए। अब वो उसमें थोड़ा पानी मिला दिया, थोड़ा ज़रूरत है तो हल्की-फुल्की मिश्री, देसी खांड आदि मिला दी, है ना? और अगर किसी को अस्थमा या ऐसी कंडीशंस हैं, तो चीनी की जगह उसमें थोड़ा शहद मिला दिया। अब ये आपने उसको थोड़ा नींबू आदि मिला के, सेंधा नमक मिला के आपने दे दिया। अब आप पिला कर देखिए वो पकड़ नहीं पाएगा कि ये क्या है? गन्ने के रस जैसा स्वाद आता है। गन्ने के रस में थोड़ा ग्लूकोस रहता है, इसमें थोड़ा फ्रक्टोस रहता है और ये कफ नहीं बढ़ाता है, कफ नाश करता है। ये अस्थमा के लिए सेफ है, ये ब्रोंकाइटिस के लिए अच्छा है, जिनको हर वक़्त छींकी आती रहती है उनके लिए बहुत अच्छा है। और भोजन के बाद भी पिया जा सकता है क्योंकि इसका रस कच्चा नहीं है। गन्ने के रस जो होता है ये पाक में कच्चा है। यानी ये आप जब पीते हैं तो इसका टेस्ट आपको कच्चा आएगा भी। इसका मतलब इसमें अग्नि ज़्यादा नहीं है। तो जो आप अंगूर का रस पिएँगे ये परिपक्व है, उसमें पूरी एक्यूरेट अग्नि है। खूब धूप में धीरे-धीरे स्लोली वो पका है अंगूर। तो भोजन के बाद ऐसे जैसे नाश्ते के बाद ऊपर से लिया जा सकता है। सफिशिएंट है। शर्त यही है कि भोजन में आप बहुत ज़्यादा कोई मिल्क ऐसी चीज़ नहीं ले रहे हो। जैसे कि दूध वाला दलिया आदि नहीं ले रहे क्योंकि नमक डलेगा उसमें, फलों का रस है। तो ज़ाहिर-सी बात है उसको आप पोहे के साथ, दलिए के साथ बच्चों को दे सकते हैं सुबह। शाम के समय ले सकते हैं कि नहीं अंगूर का रस? ले सकते हैं। मैं रिकमेंड नहीं करता कि पियो, ऐसा करो, वैसा करो क्योंकि ग्रंथ हमारे बताते हैं फलों का सही समय सुबह दोपहर है। तो सांझ को कोई रिकमेंडेशन नहीं है लेकिन अवॉइड करना कि वो खाना ही नहीं, पीना ही नहीं, ऐसा भी नहीं। कोई बच्चा ज़िद कर रहा है, रो रहा है, पिलाइए उसको अंगूरों का रस। काले अंगूरों का रस जो होता है या काले अंगूरों से बनी स्मूदी जो होती है, बहुत स्वादिष्ट होती है। मेरे को बहुत अच्छी लगती है। कभी-कभी मैं ऐसे ही ले लेता हूँ, कभी-कभी जल्दी होती है और हमें लगता है कि मैं जूस नहीं पसंद करता, मैं पहले बता दूँ, बहुत रेयर, वेरी रेयर। लेकिन मुझे स्मूदी इसलिए पसंद है कि भई इसमें उसका फाइबर आ जाता है, तो पेट अच्छे से साफ़ होता है, पेट खुश भी रहता है, पेट में जो हेल्दी बैक्टीरिया है उनको चाहिए क्या खाने को? वो आप तो अपना न्यूट्रिशन ले रहे हैं, पेट के बैक्टीरिया क्या खाएँगे जिनको आगे अंदर बढ़ना है, उनको फाइबर चाहिए। उनको इस तरह से अच्छा लगता है इसको फाइबर को खाना। तो आप ये लेकर के अपने अंदर जब डालेंगे तो पेट अच्छे से साफ़ होगा। बच्चों को दीजिए, बुज़ुर्ग भी ले सकते हैं, बुज़ुर्ग भी ज़िद करते हैं, तो उनको दीजिए, ये अंगूरों का रस। पाइनएप्पल का जूस जो है, हालाँकि टेस्ट में वो सेम तो नहीं है गन्ने के रस जैसा, लेकिन पाइनएप्पल का जूस भी कफ नाश करता है। तो जिनको अब कफ और म्यूकस जैसी तकलीफ़ें हैं, रह चुकी हैं या प्रोन हैं, ज़्यादा हो जाती हैं, उनको ये पाइनएप्पल का जूस दे सकते हैं। उष्ण प्रकृति का होता है। अंगूर थोड़ा मीडियम उष्ण हो, ज़्यादा गर्म नहीं। और आप कहेंगे जी मैं लूँ ही ना गर्मी में, मेरे को गर्मी ना कर जाए। गर्मी में उल्टा गर्म चीज़ें खाई जाती हैं, जैसे आम होता है या फिर गर्मी में ऐसे फल आते हैं जो गर्म हों। आड़ू होता है, लीची होती है, गर्मी में आते हैं। क्यों? क्योंकि अंदर गर्मी घट रही है, पाचन अग्नि है। ये पाच गर्मी इसकी क्या है, आपको गर्मी थोड़ी कर देगा। पाचन फल कभी गर्मी नहीं करते, पर वो पाचन अग्नि को बढ़ाते हैं। बस शर्त यही है कि लिमिट में लिए जाएँ, अच्छे से लिए जाएँ। चाहे अब सुबह उठते ही बच्चों को इस तरह का रस पिलाया जाए, स्मूदी पिलाई जाए। तो आप करके देखिए कैसी लगती है और फिर मुझे बताइए कि बच्चे और कौन-सी ज़िद करते हैं खाने को चीज़ें, जो उनको पसंद हैं लेकिन उनके लिए अच्छी नहीं है। कोई चीज़ किसी के लिए अच्छी भी होती है। अब गन्ने का रस का मतलब ये थोड़ी कि सबके लिए अच्छा नहीं है। गन्ने का रस जिनको नक्सीर आती है, गर्मी लगती है, हाथ-पैर में जलन है, आँखों में ऐसे कई बार रोशनी में ज़्यादा देर देख नहीं पाते हो क्योंकि उनके अंदर पित्त बढ़ा हुआ है, ड्राइनेस है आँखों के पीछे, तो वो रोशनी को फेस नहीं कर पाते बच्चे, उनको गन्ने का रस पिलाइए। लेकिन जो चीज़ बच्चे को सूट नहीं कर रही आपके या आपको नहीं सूट कर रही, आपके माता-पिता, आपके दादा-दादी किसी को भी सूट नहीं कर रही, मुझे बताओ। मैं नीचे कमेंट्स में इस वीडियो में वही बताओ ज़िम्मेदारी से, मैं हर उस वीडियो का नीचे जो आप कमेंट करेंगे उसको ज़िम्मेवारी से पढ़ूँगा और फिर आने वाले समय में उसका कोई अल्टरनेट ढूँढ कर आपको दूँगा, जिसका स्वाद एकदम वैसा हो, गुण विपरीत हो और आपकी ज़रूरत भी पूरी हो जाए। ताकि डॉक्टर्स भाई-बहन जो वैद्य भाई-बहन हैं, वो भी ध्यान से दें कि अपने पेशेंट को जब आप चीज़ें एक तरफ बंद करें, तो उसका ठीक अपोज़िट अपने ब्रेन में पहले से ही रजिस्टर करके रखें, ताकि आने वाले रोगियों को ऑप्शंस बढ़ें
बल्कि घटे नहीं, वो ये ना सोचे कि ये डॉक्टर बड़े परहेज़ करवाता है, इसके पास नहीं जाना। वो ये सोचे कि चलो कोई बात नहीं, मेरी रिक्वायरमेंट ये पूरी करके देते हैं। ये भी एक कला है। आज फ़िलहाल इतना ही। नमस्कार। निरोगी रहना हम सबका मौलिक अधिकार है। इससे हमें कोई वंचित नहीं रख सकता और हम सब पे बहुत उपकार हैं हमारे ऋषियों के, जिन्होंने हमें योग, आयुर्वेद जैसी विधाएँ दी। और इन विधाओं का सही तरीके से पालन करते हुए हमने स्थापना की है आनंदम आयुर्वेद के चिकित्सालयों की, जो कि अमृतसर, पंचकुला और वृंदावन जैसे स्थानों पर आपको सेवाएं दे रहे हैं। आप वहां जाकर के जब हमारे वैद्यों से परामर्श करेंगे तो वे आपको आयुर्वेद के मूल सिद्धांतों और मेरे खुद के जो निर्देश हैं, जिससे कि रोगी का जल्द से जल्द जो भला हो सके, इस भावना को ध्यान में रख करके हमने ऐसे प्रोटोकॉल्स, ऐसे नियम, ऐसे सिद्धांत वहां पर, आदर्श वहां पर स्थापित किए। आप वहां जाकर के चिकित्सकों से जब आप मिलेंगे, आपको ऐसा अनुभव होगा कि आपने आयुर्वेद की विधा को सही ढंग से प्राप्त किया है। आप जाकर के जरूर उनसे मदद लीजिए। जो लोग भी फंसे हुए हैं रोगों में, व्याधियों में, उनका भला हो, ऐसी भावना से मैंने आप सबको ये सेवाएं आप सबके लिए शुरू की हैं। आप जरूर से जाकर के इनका लाभ